कर दूँ? আক্তার বস আছে, রনি আছে, এটা নাই, রনি আছে গাড়ি। अरे परमिशन मिल गई ना तीनों शादी तीनों के बच्चे चंडीगढ़ में अब अपने एक फोटो पोस्ट की और सब बोला बेटा अगर वहां से हम टाइम मिला तो आगे जाएंगे और टाइम मिल गया आज जगह तक पोस्ट होगी क्योंकि हम लोग कल रात को पोस्ट आज फोटोज पोस्ट करेंगे बाइक तो बहुत औसम है लेकिन ना प्रॉब्लम यही आ जाती है कि ना हमें आदत है तो पहाड़ी एरिया में गाड़ी